वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू द सलमान अकेडमी एंड वी आर ट्राइंग टू मेक एजुकेशन इजियर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम विलियम ब्लेक की एक और मास्टरपीस पोयम जिसका नाम द क्लॉड एंड द पेबल है, इसके अबाउट डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, द क्लॉड एंड द पेबल जो लिखी थी वो विलियम ब्लेक ने लिखी थी। इसकी जेनरिक की बात करें तो ये एक पर्सोनिफाइड रोमांटिक पोएट्री है। इसकी थीम की बात करें तो टू कंपीटिंग विजन ऑफ लव के ऊपर या फिर नेचर ऑफ लव के ऊपर डिपेंड करती है। साथ ही साथ दोस्तों, ये 1794 सॉन्ग ऑफ एक्सपीरियंस के अंदर पब्लिश हुई थी और इसकी एज की बात करें तो ये प्री रोमांटिसिज्म एज से बिलोंग करती है। साथ ही साथ दोस्तों, इंपॉर्टेंट मैं आपको बताता चलूं कि ये 3 स्टैंजा पोयम है और ईच स्टैंजा 4 लाइन्स हैं। इस तरह ये पोयम टोटल 12 लाइन्स की बनती है। दोस्तों, इस पोयम की ट्रांसलेशन से पहले इस पोयम के अबाउट आपको बताते चलूं कि इस पोयम का नाम द क्लॉड एंड द पेबल का मतलब जो है, क्लॉड का मतलब मट्टी का ढेर है और पेबल का मतलब पत्थर का है। तो दोस्तों, इस पोयम में शायर 2 चीजों की यानी कि मट्टी के ढेर और पत्थर की सोच के बारे में बताता है, मोहब्बत को लेकर। इसमें एक तरफ मट्टी का ढेर है जो मोहब्बत के बारे में अच्छी बातें करता है, जबकि शायर इसके बारे में बताता है कि वो मवेशियों के नीचे कुचला जा चुका है और फिर भी वो मोहब्बत को अच्छा समझता है। जबकि दूसरी तरफ पत्थर है जो दरिया किनारे पड़ा है और मोहब्बत को गलत समझता है। Love seeketh not itself to please, nor for itself hath any care, but for another gives its ease, and builds a heaven in hell's despair. जब कोई इंसान किसी से मोहब्बत करने लग जाता है तो मोहब्बत करने वाला इंसान कभी भी खुद के बारे में नहीं सोचता और ना ही कभी मजे लेने के बारे में सोचता है, हत्ता कि वो खुद की खुशी के बारे में भी नहीं सोचता। और वो मोहब्बत में पड़ा हुआ इंसान दूसरों की खुशी के लिए अपना सुकून खत्म कर देता है और वो सिर्फ इसी इंसान के बारे में सोचता है और इसी इंसान की परवाह करता है जिससे वो मोहब्बत करता है। और मोहब्बत एक ऐसी चीज है जो दुख भरे माहौल क्या दोज़ख जैसे माहौल को भी खुशी में तब्दील कर देती है। So sang a little clod of clay, trodden with the cattle's feet, but a pebble of the brook warbled out these meters meet. तो ये सारी बातें मिट्टी का एक छोटा सा ढेला गाकर सुना रहा है जो कि भेड़, बकरियां, गायें और भैंस यानी कि मवेशियों के पैरों से कुचला जा चुका है, मगर एक छोटा सा पत्थर जो कि नदी के किनारे था और इससे आगे की लाइन अब ये पत्थर गा रहा है। Love seeketh only self to please, to bind another to its delight, joys in another's loss of ease, and builds a hell in heaven's despite. मोहब्बत सिर्फ खुद को खुश करती है और मोहब्बत दूसरों को भी अपनी खुशी के साथ जोड़ लेती है। साथ ही मोहब्बत खुशी मनाती है दूसरों का आराम और सुकून बर्बाद करने की, और मोहब्बत जन्नत की खुशी को भी दोज़ख की खुशी में तब्दील कर देती है और जन्नत में दोज़ख का माहौल बना देती है। तो दोस्तों, इस पोएम की ट्रांसलेशन थी। उम्मीद करते हैं पसंद आई होगी आपको, समझ आई होगी आपको। साथ ही साथ इस तरह के मजीद वर्क के लिए द सलमान अकेडमी को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू।